गेन वर्ड्स कनेक्शन चैनल में आज का वर्ड है एम्पलीफायर। इंग्लिश मीनिंग अ डिवाइस दैट इज यूज्ड टू इंक्रीज द पावर, करंट और वोल्टेज ऑफ अ सिग्नल। आइए एम्पलीफायर का हिंदी में मतलब समझते हैं। विद्युत शक्ति प्रवर्धक यंत्र, परिवर्धक, प्रवर्धक, विस्तारक, ध्वनि विस्तारक, विद्युत संकेत का मान बदल दे। आइए इसे सेंटेंस के माध्यम से समझते हैं। एम्पलीफायर इज इलेक्ट्रिक डिवाइस विच मेक साउंड लाउडर। डिवाइस मीन्स उपकरण, लाउडर मीन्स तेज। एम्पलीफायर एक विद्युत उपकरण है जो ध्वनि को तेज बनाता है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।